हे गाइस, अगर आपकी डिस्क ब्रेक में से नॉइस आ रही है, रब हो रही है या फिर वो बहुत ज़्यादा ढीली है तो उसके लिए आज सॉल्यूशन इस वीडियो में देखेंगे हम। तो अगर आपको अपनी साइकिल की सर्विस करनी है तो आपको चाहिए होगा एक 5 mm का एलन की, और उसको हम इधर लगा के, ये 2 बोल्ट हैं अपने, एक ऊपर वाला एक और नीचे वाला है, इसके ही बिल्कुल परपेंडिकुलर नीचे वाला वो वाले हमको 2 बोल्ट्स खोलने हैं। तो एक हमको ये लॉक नट भी खोलना है इधर, जो नीचे दिया गया है वायर को अटैच करने के लिए। इसको हमको पूरा नहीं खोलना है, थोड़ा सा ही खोलना है जिसमें से वायर निकल सके। उसके बाद में ये नीचे वाला भी बोल्ट खोल लेते हैं हम। इसको हम डिस्क ब्रेक कैलिपर कहते हैं। इसको हम निकाल लेते हैं अभी इसमें। तो आप देख ही सकते हैं अभी हमने अपने कैलिपर को निकाल लिया है। अब ये जो पिन है इसको हमको अपने एक प्लायर की मदद से खोलना है, तो अभी हम खोल लेते हैं। तो अभी जैसे आपने वीडियो में देखा, इस पिन को हमें ऐसे प्लायर की मदद से निकाल लेना है। उसके बाद में जो हमें आपको अभी इधर ब्रेक पैड्स दिखाई दे रहे हैं, उनको आपको ऊपर से पुश करके, जैसे मैं कर रहा हूँ, ऐसे निकाल लेना है। इसके अंदर से एक स्प्रिंग निकलेगी शाइनी सी, और 2 निकलेंगे ब्रेक पैड्स, जैसा कि आप देख ही सकते हैं मेरे हाथों में। तो ये कुछ इस तरीके से लगे थे इसमें, और ये देखिए मेरे अंगूठे पर कितना सारा ऑयल लग गया है। इसी ऑयल की वजह से हमारी डिस्क पे से ब्रेक स्लिप हो जाती है और ब्रेक परफॉर्मेंस कम हो जाती है। आज इसी चीज़ को हम थोड़ा रफ़ करके हमारे डिस्क पैड्स को रफ़ कर देंगे, और इससे हमारी डिस्क स्लिप वाली प्रॉब्लम सही हो जाएगी। तो अभी ये हैं 2 हमारे डिस्क पैड जो हमने अभी दिखाए थे, और ये है कुछ सोप थोड़ा सा, और ये है पुराना टूथब्रश। आप चाहें तो किसी प्रोफेशनल ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। और एक चाहिए होगा हमें सैंड पेपर। अभी हम इस सोप को लेकर अपने टूथब्रश में अपने ब्रेक पैड्स को साफ़ करने वाले हैं क्लीन, जिससे हमारे ब्रेक पैड्स पर लगा हुआ पूरा ऑयल निकल जाएगा। तो अभी हमने इस मग में ले लिया है थोड़ा सा पानी, और अब हम करने वाले हैं इन ब्रेक पैड्स को क्लीन। तो अभी हम इस मग में डाल देते हैं अपने, और इनको रब करना है हमें अपने हाथ फिंगर्स से रब करने पर देखिए आप कितना ज़्यादा ऑयल निकल रहा है इसमें से, और देख ही सकते हैं आप ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। देख ही सकते हैं आप ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। इसी तरह से हमें अपने दूसरे वाले ब्रेक पैड को भी साफ़ कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। देखिए कितना शाइन कर रहा है। अभी हमें इसी शाइनर्स को हटाने के लिए सैंड पेपर का यूज़ करके इनको रफ करना है। तो अभी हमने ले लिया है यहाँ पे सैंड पेपर, और अब हम इनको करने वाले हैं रफ। तो अभी हम अपने लेते हैं ब्रेक पैड को, और इसको थोड़ा रफ करते हैं इस पर। इतना रफ कर दीजिए कि ये आपको फील होने लगे थोड़ा रफ रफ सा। देखिए इसमें से कितना ज़्यादा ऑयल निकल रहा है, इसका ये फाइबर है। इसको आप अपनी नाक से दूर रखें, क्योंकि इससे इन्फेक्शन भी हो सकता है। इसी तरीके से आपको रफ कर लेना अपने दूसरा वाला भी। मैं आप तो अभी ब्रेक पैड्स को वापस फिक्स करने के लिए आपको ये जो स्प्रिंग थी इसको ऐसे करके लगाना है। इसके ऊपर अपना ये वाला जो
ब्रेक पैड है, इसको कुछ इस तरह से लगाना है और इसको प्रेस करके पकड़ लेना है। इसको प्रेस करके पकड़ लेना है। उसके बाद में अपनी इस कैलीपर में कुछ इस तरह के अभी आपको जो घिसा हुआ है ना, उसको आपको ये वाले बोल्ट की तरफ रखना है। आप देख ही सकते हैं, ये जिस तरफ जैसे मैं डाल रहा हूँ ना, उसी तरह आपको डालना है। बिल्कुल इसको ऊपर से पुश कीजिए, थोड़ा फोर्स लगाइए तो अपने आप चला जाएगा अंदर, जैसे कि मेरा चला गया। अब आपको ये पिन जो हमने पहले निकाली थी, इसको वापस इसके अंदर डाल देना है। जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही कीजिए आप। इसको अंदर डालने के बाद हमको प्लायर की मदद से इसको फिर से मोड़ देना है। जैसा कि आप देख ही सकते हैं। इसको अगर आपने एक तरफ से मोड़ दिया तो दूसरी तरफ से मोड़ने की वैसे कोई ज़रूरत नहीं है, तो भी मैं मोड़ देता हूँ इसको दूसरी तरफ से एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए। तो आपने जैसे इसको लगाया था उसी तरीके से आपको इसको दोबारा लगा देना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय चैनल एंड दिस यूट्यूब वीडियो टू योर फ्रेंड्स who are in trouble and saying that their disc brakes aren't working.